सपनों की धरती। राजस्थान के एक छोटे से गांव सावलीपुर में रहने वाले गोविंद काका एक साधारण किसान थे। उनके साथ उनका बेटा अमित, बहू सुनीता और उनकी नन्ही पोती पायल रहते थे। उनका परिवार छोटा था लेकिन प्यार से भरा हुआ था। गोविंद काका के पास कुछ एकड़ जमीन थी जिस पर वे गेहूं और बाजरा उगाते थे। वे हमेशा कहते, हमारी धरती हमारी माँ है जो हमें पालती है। लेकिन इस बार उनकी खेती में एक समस्या आ गई थी। खेत की मिट्टी खराब हो रही थी और फसल पहले जैसी नहीं हो रही थी। नई राह की तलाश। अमित और सुनीता ने गांव के बड़े किसानों से सलाह ली। किसी ने कहा रासायनिक खाद डालो तो किसी ने कहा नई बीज लाओ। लेकिन गोविंद काका ने कहा, हम अपनी जमीन को जहरीली नहीं करेंगे, हमें कुछ और करना होगा। अमित ने सुझाव दिया, क्यों न हम जैविक खेती करें। गांव के कुछ लोगों ने मजाक उड़ाया, ये सब शहर वालों के चोचले हैं। लेकिन गोविंद काका और उनका परिवार इस नए तरीके को अपनाने के लिए तैयार था। मेहनत रंग लाती है। अमित और सुनीता ने इंटरनेट और सरकारी किताबों से जैविक खेती के बारे में सीखा। उन्होंने गाय के गोबर और प्राकृतिक चीजों से खाद बनाना शुरू किया और खेत में रासायनिक दवाइयों की जगह नीम और गोमूत्र का इस्तेमाल किया। धीरे धीरे मिट्टी की सेहत बेहतर होने लगी और फसलें पहले से ज्यादा हरी भरी दिखने लगी। गांव की सोच बदलती है। कुछ महीनों बाद गोविंद काका के खेत में पहली बार इतनी अच्छी फसल हुई कि उनके अनाज की खुशबू पूरे गांव में फैल गई। अब गांव के दूसरे किसान भी उनके खेत देखने आने लगे। सरपंच ने कहा, गोविंद काका, आपने तो कमाल कर दिया। आपकी फसल से तो शहरों में भी अच्छी कीमत मिलेगी। अमित और सुनीता ने गांव की महिलाओं को भी जैविक खेती सिखाना शुरू किया। अब वे अपने खेतों से ताजी सब्जियां और अनाज शहर में बेचने लगे, जिससे गांव की आमदनी भी बढ़ गई। योजक चिन्ह, योजक चिन्ह, योजक चिन्ह। खुशहाली का नया दौर। अब सावलीपुर गांव में हर किसान जैविक खेती करने लगा। लोगों की सेहत भी पहले से बेहतर हो गई। दिवाली के दिन पूरा गांव एक साथ खुशी मना रहा था। गोविंद काका ने अपनी पोती पायल को गोद में उठाया और कहा, बिटिया, ये धरती अब पहले से ज्यादा खुश है क्योंकि हम इसे प्यार से सींच रहे हैं। पायल हंसते हुए बोली, दादाजी, जब मैं बड़ी हो जाऊंगी तो मैं भी खेत में काम करूंगी। गांव के लोगों ने तालियां बजाईं और चारों तरफ सिर्फ मुस्कान ही मुस्कान थी। समाप्त।